आज के टाइम पे मेहनत हर कोई कर रहा है पर कमा वही रहे जो ये 3 चीजें जानता है और लास्ट वाली सबसे इम्पोर्टेंट है। पहली चीज, हाई इनकम स्किल सीखो, जैसे वीडियो एडिटिंग, कॉपीराइटिंग, डिजिटल मार्केटिंग। इनमें डिमांड है और पैसा भी। दूसरी, ऑनलाइन काम सीखो, फ्रीलांसिंग करो या अपना पेज ग्रो करो, सिर्फ ऑफलाइन मत अटको। मैंने खुद देखा है, एक बंदा सिर्फ मोबाइल से एडिटिंग सीख के महीने के 20 से 30 हजार कमा रहे हैं। और तीसरी, कंसिस्टेंसी। 1-2 महीने में रिजल्ट नहीं आता, 6 से 12 महीने लगते हैं। ये 3 चीजें समझ गए तो मेहनत का रिजल्ट दिखना स्टार्ट हो जाएगा। अब बता, तू बस मेहनत करेगा या स्किल सीख के पैसा कमाएगा?